ये अभी जुमा के बाद बाहर निकले हैं। जुमा से पहले मौसम क्लियर था और अभी ये हम समझे कि शायद बारिश का मौसम बन रहा है, लेकिन ये सैंड स्टॉर्म है, रेत का जो तूफ़ान होता है। और धुंधला हुआ है कैमरा, उस तरह से कैप्चर शायद नहीं कर पाएगा। ऐसे लग रहा है कि जैसे बादल आए हैं, क्लाउड गया है, पर ये एक्चुअली तूफ़ान होता है यहाँ पे।